तुम जिंदगी को बहुत गंभीरता से लेते हो, जैसे सब कुछ तुम्हारे नियंत्रण में हो। पर सच यह है कि कुछ भी तुम्हारे नियंत्रण में नहीं है, न लोग, न हालात, न समय। फिर भी तुम हर चीज को पकड़ कर रखना चाहते हो, और जितना पकड़ते हो उतना ही सब फिसलता जाता है। छोड़ना कमजोरी नहीं होता, कभी कभी वही सबसे बड़ी समझ होती है। लेकिन तुम छोड़ना नहीं जानते, इसलिए बार बार टूटते हो। और यही जीवन का अजीब खेल है, जो छोड़ देता है वही बच जाता है।